एक दिन सुबह सुबह पति अखबार पढ़ रहा था और पत्नी रसोई में चाय बना रही थी। तभी पत्नी ने किचन से आवाज लगाई, सुनो जी, अगर मैं जल्दी मर जाऊं तो तुम दूसरी शादी करोगे? पति ने अखबार से नजर हटाए बिना जवाब दिया। अरे पागल हो क्या, ऐसी बातें क्यों सोचती हो? पत्नी, तुम सच बताओ, अगर मैं मर गई तो क्या तुम दूसरी शादी करोगे? पति हैरान होकर, अरे अब ऐसी बात का क्या जवाब दूं? खैर शायद कर लूं। पत्नी गुस्से से, क्या तुम सच में दूसरी शादी करोगे? पति समझाते हुए, अरे भाई कोई तो चाहिए जो घर संभाले, बच्चों का ख्याल रखे। पत्नी और नाराज, अच्छा तो क्या उसे मेरा सारा सामान भी दे दोगे? पति थोड़ा घबरा कर, नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, वो अपना नया सामान ले आएगी। पत्नी तेज आवाज में, और मेरी चाय का कप, वो भी उसे दोगे? पति मुस्कुराते हुए, नहीं वो नहीं, वो कप तो टूटा हुआ है। पत्नी, तुम्हें कैसे पता कि कप टूटा हुआ है? तुमने तो अभी चाय पी भी नहीं। पति हंसते हुए, अरे भगवान, वो मजाक कर रहा था। पत्नी हंसते हुए, बस ऐसे ही मजाक में तुम्हारी पोल खुलती रहेगी, अब चुपचाप रसोई में आकर चाय बना लो।